वेलकम टू दिलवालों की दिल्ली. इट्स अ प्लेजर टू हैव यू हियर. कैन यू प्लीज हैव अ माइक. थैंक यू सो मच. इवनिंग एवरीबॉडी. सर, वी ऑल हैव सीन द ट्रेलर एंड वी हैव सीन बोथ द ट्रेलर्स. दे आर एब्सोल्युटली एक्सिलरेटिंग. आई जस्ट वांट टू आस्क यू वन थिंग, दैट यू वेयर सो मेनी फेदर्स इन योर हैट एंड यू नेवर फेल टू इम्प्रेस. इन दिस मूवी यू आर एक्टिंग, यू आर डायरेक्टिंग एंड यू आर ऑल्सो प्रोड्यूसिंग दिस मूवी. हाउ डू यू डू ऑल ऑफ दैट? कैसे करते हैं आप? आई डोंट नो, मुझे अपने काम से बहुत प्यार है तो मुझे काम से डर नहीं लगता. आई एम नेवर स्केयर्ड ऑफ हार्ड वर्क एंड आई लव वर्किंग हार्ड. सो आई थिंक उस वजह से हो जाता है थोड़ा बहुत. वी शुड ऑलवेज कीप मार्चिंग अहेड एंड वी शुड ऑलवेज कीप अप विद द हार्ड वर्क. थैंक यू सो मच सर फॉर दिस ग्रेट मैसेज. नाउ आई वुड लाइक टू कॉल द पावर हाउस ऑफ टैलेंट हियर who has created an impact with all her last performances and well, she has left us in awe with her character as a co-pilot in this movie. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the very gorgeous Rakulpreet Singh. Rakulpreet, welcome to Delhi. You are looking absolutely stunning here today. Thank you so much. Good afternoon, everyone. Rakul, well, जैसा कि मुझे पता है that you were born in Delhi, right? That's right. So how does it feel to be back here and doing your second trailer launch in the city? It feels amazing. Now when I've done my high school or college दिल्ली से और आज जब मैं CP आ रही थी, so I was telling sir कि मुझे ऐसा लग रहा है college के दिन याद आ गए, because it was then back in college we used to come to CP to have chat. So I got reminded of those days. But it's always wonderful to be back home and रनवे बहुत ही स्पेशल फिल्म है. सो द ट्रेलर लॉन्च ऑफ रनवे इन दिल्ली इज अ स्पेशल मोमेंट. वाओ, अमेजिंग. वी आर सो ग्लैड टू हियर इट. वेल रकुलप्रीत, योर कैरेक्टर इन दिस मूवी इज लुकिंग क्वाइट इंटेंस. सो आई वुड लाइक टू नो दैट व्हाट ऑल प्रेप वेंट इनटू प्लेइंग दिस कैरेक्टर. देयर वाज अ लॉट ऑफ प्रेप. बेसिकली फर्स्ट वी हैड अ फ्यू डेज ऑफ ट्रेनिंग ऑफ अंडरस्टैंडिंग द कॉकपिट, बिकॉज हम लोगों ने रियल सिम्युलेटर में शूट किया था. वी डिडंट यूज अ सेट, सो इट इज द रियल feel of a plane that you all see. So to understand the way that functions, you know, there was a couple of days of training, and then of course we had a captain on set who would make sure that we are using the right language, we are using the right buttons, you know. So yeah, besides that, I think whenever you wear a uniform, aapke andar ek sense of dignity aa jata hai. So your walk, your talk, your everything changes, and these are the things. And rest, when I had a director like Ajay sir guiding us through all of it, it was just easy to get into the character. Wow, amazing. Just one last question to both of you. First of all, Ajay sir, what do you like better, playing the actor or the director? I can't choose. You can't choose. Yeah, I really can't choose. I love both. I really love both. And we love you in both the roles. Thank you so much. And Rakulpreet, Ajay sir as a co-actor or the director? Why are you throwing me under the plane? Not the bus here. I don't think I can choose one. I think he's terrific, and I have to say that Sir's technical brilliance is just amazing. I think I don't know how he does it. You asked that question of donning multiple hats. I was in awe while I was shooting to see how he was doing this, because it's a very difficult film to shoot. Right. I know that our media is all set to ask their questions, so we are opening the house for media. Yeah. So by the raise of hands, I guess we are taking the first question from here. Can you please have the mic? Yeah. Let's start it with the sir in blue. और एक सवाल और है इसी के साथ की कैरिमिनेटी भी मूवी के अंदर देखने को मिले हैं और वो यूथ के बहुत ज्यादा फेवरेट हो चुके हैं इस टाइम, तो क्या उनका रोल रहने वाला है और नाम चेंज करने के पीछे का क्या रीजन था? नाम चेंज करने के पहले ये रीज़न था कि पहले हम चाहते थे मेडे हो टाइटल, बिकॉज मेडे का मतलब होता है कि जब एक इमरजेंसी एक लास्ट होप रहती है, यू कॉल मेडे के वी आर गोइंग इन एंड, बट
लोगों को मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आएगा मीडिया का मतलब. मुझे किसी पढ़े लिखे आदमी ने एक सवाल किया था कि बेटे का मतलब क्या है, जो कि काफ़ी पढ़ा लिखा था. उसने मुझसे पूछा कि क्या ये लेबर डे पे फिल्म है, तो वहाँ से बैठा गया थोड़ा. तो और रनवे 34 फिल्म की पूरी कहानी, एक्चुअली रनवे 34 अगर आप हर एयरपोर्ट पे देखें तो नंबर्ड होते हैं रनवे. तो 34 जो रनवे है उस पर कैप्टन ने क्यों लैंड करने की कोशिश की, जो कि एक इम्पॉसिबल टास्क था जो नहीं होना चाहिए था टेक्निकली. तो कहानी उसके इर्द गिर्द है, इसलिए आई थॉट द सेकंड बेस्ट ऑप्शन वाज रनवे. कैरी मिनाटी इज देयर इन द फिल्म और बहुत अच्छा किया उन्होंने. आप देखिएगा फिर आपको पता चलेगा. हेलो सर, कनक फ्रॉम एनबीसी हिंदी न्यूज. आज सर आपसे जानना चाहूंगी, जैसे कि आप इस मूवी में एक पायलट बने हैं, तो आपने इस मूवी के लिए किस टाइप की ट्रेनिंग ली होगी? जैसे कि राहुल ने बताया कि काफ़ी कुछ समझना पड़ा था हमारे पास ट्रेन करने के लिए. कैप्टन थे, अब इतना कुछ सीख चुके हैं, प्लेन तो थोड़ा बहुत उड़ा ही लेंगे हम लोग. लैंड करेंगे कि नहीं पता नहीं. लैंड करेंगे कि नहीं पता नहीं, बट थोड़ा बहुत मैनेज कर लेंगे. बट काफ़ी कुछ सीखना पड़ा, क्योंकि टेक्निकल टर्म्स, कौन सा स्विच कैसे उड़ाते हैं सब. एंड क्योंकि आई वॉन्ट टू कीप एवरीथिंग ऑथेंटिक, तो एक कैप्टन और ATC से भी कुछ लोगों से उनसे हमने सपोर्ट लिया, हेल्प लिया. सो यस. हेलो अजय सर, मैं राहुल जैन नमोकार चैनल से. सर ये क्या सर, मेरा आपसे सवाल है कि एक टाइम पर जो आप पायलट का रोल प्ले कर रहे हैं और उनके साथ साथ जो कोऑर्डिनेशन करना होता है, जो टीम बैठी होती है ग्राउंड पे, तो उनकी जॉब को सबसे ज्यादा टफ माना जाता था और बहुत ज्यादा प्रेशर रहता है आज भी उनके ऊपर, और ऐसी बहुत सारी दुर्घटनाएं होती रहती हैं जहां पर एक फ्लाइट क्लैश कर गई या कुछ भी. तो आपने इस चीज को कितना डीपली समझा? काफी डीपली. हमारी फिल्म में अगर आप देखेंगे तो हमारी फिल्म में जितना काम प्लेन के अंदर है उतना ATC में भी है, और ये कोऑर्डिनेशन काफी है हमारी फिल्म में. तो आई थिंक एक कैप्टन के लिए और ATC दोनों के लिए आई थिंक ये बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि उनकी एक गलती भी बहुत बहुत बड़ा प्रॉब्लम कर सकती है. और सर अमित सर के साथ आपके बॉन्डिंग कैसी रही है? बहुत टाइम बाद आपने साथ में काम किया. आप ज्यादा नर्वस थे या सर ने, मतलब कैसा रहा उनका रोल? नहीं, वो किसी को नर्वस होने नहीं देते. वो हमारे लिए बहुत बड़े इंस्पिरेशन है जिस हिसाब से वो काम करते हैं. आप अगर राहुल से भी पूछें तो आई थिंक उस जैसी मेहनत, उन जैसी लगन हम में से किसी के पास नहीं है. और जब आप उनके साथ काम कर रहे होते तो ही इंस्पायर्स टू डायरेक्ट यू. सो बाकी जो मेरा उनका रापू है, मैं बचपन से उनको अच्छी तरह जानता हूँ और हमारा एक बहुत अच्छा रापू है, तो वो नर्वसनेस कहीं आई नहीं. बट या ही इज अ ग्रेट इंस्पिरेशन. हेलो सर, दिस इज सार्थक फ्रॉम एंटरटेनमेंट रिपोर्ट्स. माय क्वेश्चन इज फॉर बोथ ऑफ यू. वन थिंग यू लाइक एंड वन थिंग यू टॉलरेट अबाउट ईच अदर ऑन सेट. लाइक एंड टॉलरेट, यस. आई मीन देयर इज एवरीथिंग टू लाइक अबाउट सर्स यू नो वे ऑफ बीइंग. आई थिंक इज डेडिकेशन. आई जस्ट लव इट हाउ पैशनेट ही इज अबाउट हिज वर्क. एंड टॉलरेट वाली ऐसी कोई बात है नहीं. आप जब फिल्म देखेंगे तो आपको आप रियलाइज करेंगे कि रकुल ने इतना अच्छा काम किया है. शी इज डन अ फैबुलस जॉब इन द फिल्म और बहुत मुश्किल कैरेक्टर है इनका. सो दैट्स व्हाट आई लव अबाउट हर, द वे शी वर्क्स एंड द वे शी परफॉर्म्स. एंड बाकी शी इज डिसिप्लिन, शी इज ऑन टाइम. तो ऐसी कोई चीज थी नहीं जो टॉलरेट करनी पड़े. हेलो, राजेश फ्रॉम दिल्ली 19. सर मेरा आप दोनों से एक एक सवाल है. रकुल, पहला तो आपसे कि दे दे प्यार दे में आपकी जो लव एंगल था, जो भी लव एंगल था, लोगों को काफ़ी पसंद आया था. और यही वो भी थी कि मूवी इसीलिए चली थी, आप दोनों की जो लव केमिस्ट्री उसमें दिखी थी. आप फिर से एक बार आ रहे हैं दोनों एक साथ, तो क्या वही एंगल फिर से इस मूवी में भी देखने को मिलेगा? और अजय सर, आपसे एक सवाल है कि आपने पायलट के काफ़ी सवाल टेलर को देखकर ऐसे लगता है, क्योंकि बच्चे भी, न्यू जनरेशन भी काफ़ी इंस्पायर्ड होती है इस तरह की, जिस तरह की पायलट की मूवी आपकी आ रही है, तो क्या नए बच्चे भी इससे इंस्पायर्ड होंगे पायलट बनने के लिए आगे आने वाले समय?
थैंक यू आपको दे दे प्यार दे इतनी पसंद आई, बट आपने ये ट्रेलर देखा तो इसमें लग नहीं रहा है कि कोई ऐसा लव एंगल होगा, इसमें खाली हमारा कॉन्सेंट्रेशन प्लेन उड़ाने में है, बट थैंक यू सो मच एंड आई होप लोगों को जैसे दे दे प्यार दे पसंद आई थी रनवे उससे भी ज़्यादा पसंद आए. क्या और आपका दूसरा सवाल, आई होप बच्चे इंस्पायर हो क्योंकि अभी वी ब्रॉट द एविएशन इंडस्ट्री इन अ गुड लाइट और ये एक इंसिडेंट 2015 का एक रियल इंसिडेंट है, तो आपको पता चलेगा कि एक कैप्टन को एटीसी वालों को सबको क्या क्या तकलीफें आती हैं, इवन पैसेंजर्स को जब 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 कोई तकलीफ हो जाए या कोई ऐसी सिचुएशन हो जाए, एंड हाउ उस टर्बुलेंस से कैसे बेसिकली आई थिंक ये कहानी सिर्फ हवा में टर्बुलेंस की नहीं है, ज़मीन पे भी है कि आदमी की लाइफ में जब टर्बुलेंस आता है तो वो कैसे उसके थ्रू गुजरता है और कैसे उसको गोस थ्रू. हाय, दिस इज सृष्टि आनंद फ्रॉम सिनेमा बीस्ट हियर. And my question is for Ajay sir. Sir, while directing, how easy or difficult was it for you to visualize somebody else as an actor, you as an actor? Not very difficult. As in this character, or you're asking me as in this character or other actors also? For everybody. How did you feel? No, when you're working on the script, you're working on the script as a director. So as an actor, you keep getting prepared and. Once you're working on the script, then you know exactly the way you want your other actors to be. So I think it gets very, very clear once you start imagining the film and start visualizing the film. Hello sir, this is Ishika from Hindustan Darpan. Mera question aap dono se hai ki aap dono ne pehle bhi kaam kiya hai saath mein. To is movie ki agar hum baat kare Runway 34 ki, to kya aap dono ke liye yaadgar moment raha hai ki is movie se jo aap zindagi bhar yaad rakhne wale hain? आई थिंक फॉर मी द फैक्ट कि मुझे अजय सर की डायरेक्शन के अंडर काम करने का मौका मिला एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली अमित जी के साथ काम करने का मौका मिला. आई थिंक फॉर मी दैट इज दीज आर टू थिंग्स दैट आई ऑलवेज टेक अवे बिकॉज मैंने ये पहले भी कहा है कि जब आप एक्टर बनते हैं आपका सपना होता है कि अमिताभ बच्चन सर के साथ आपको काम करने का मौका मिले एंड थ्रू दिस फिल्म आई गॉट टू शेयर हिज एनर्जी एंड यू नो स्क्रीन स्पेस विद हिम. So I'm forever grateful for that and this is something that I'll never forget. Sir, hello sir. मुझे नहीं पता क्या यादगार इस फिल्म में है. मैं तो कंटिन्यूसली काम कर रहा था और बिल्कुल वक्त ही नहीं मिल रहा था ये सोचने का कि क्या यादगार है क्या यादगार नहीं है. नॉट अ वेरी ईजी फिल्म टू शूट. सो हेक्टिक रहा है आपके लिए काफी? हेक्टिक से ज़्यादा एक तरीके से बहुत ही शूट करने के लिए, जैसे आप अगर कॉकपिट भी देखेंगे तो इतने छोटे से कॉकपिट में इतना ड्रामा क्रिएट करना और काफ़ी कुछ विजुलाइज करना, I think it was very challenging. So I was just need to work. Okay, sir. All right. Hello sir. मैं अर्पना न्यूज 85. सर, गौतम डायरेक्टर, खुद डायरेक्ट करना कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए? आई थिंक उसका जवाब मैंने अभी दिया. हेलो सर. हेलो रकुल. अच्छे देवकुल सर, आप मेरा आपसे क्वेश्चन है, लाइक व्हेन द सेवियर बिकम्स अ कल्प्रिट, इज इट जनरलाइज्ड टर्म फॉर द कैप्टन ऑफ द शिप for the pilot or was there some particular incident in the film? There is a particular incident in the film. The film also has a kind of a mystery which I wouldn't want to reveal right now. When the savior becomes the culprit, but why does he become the culprit? So for that you need to watch the film and till the end of the film you will think that you will not be sure that is he the savior or the culprit. Hi sir, this is Pari from Magnetic Media. Mera sawal aap dono se hai कि जब ये मूवी आप लोग कर रहे थे एज एन पायलट, आपने ये रोल किया है अजय सर, तो ऐसे कौन से सबसे ज्यादा टफ मोमेंट आपको लगा कि पायलट की लाइफ में भी होता है जिससे वो सबसे ज्यादा एक स्ट्रगल करता है? आई थिंक जैसा कि ट्रेलर में कहा कि देखा आपने कि जब एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे इट्स एन इम्पॉसिबल सिचुएशन टू और डाई सिचुएशन, तो उस समय इतने सारे डिसीशंस लेना, क्योंकि आपकी एक डिसीशन भी अगर गलत हो जाए तो आपकी जान, आपके पैसेंजर सबकी जान जा सकती है, तो आई थिंक वो डिसीशंस लेना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है उस वक्त, बिकॉज वो डिसीशन आपका आखिरी भी हो सकता है. एंड रकुल मैम, आपका कौन सा सबसे हार्ड मोमेंट रहा इस मूवी जो आपको सबसे ज़्यादा टफ लगा करने के लिए? आई वुडंट से टफ लगा, बट आई वुड डेफिनेटली से चैलेंजिंग, एक्साइटिंग.
जैसे सर ने कहा कि जो कॉकपिट है वो बहुत छोटा था और उस कॉकपिट के अंदर हम लोग मल्टीपल कैमरास के साथ काम कर रहे थे. देयर वर अबाउट 7 कैमरास इंक्लूडिंग अ जिमी जिम. एंड देन टू रिक्रिएट, टू क्रिएट टर्बुलेंस, टू क्रिएट दैट एटमोसफेयर ऑफ फियर, पैनिक, टेंशन. लेकिन आप रियली प्लेन में नहीं है, लेकिन आप बिहेव कर रहे हैं कि आप प्लेन. सो आई थिंक दैट वॉज वेरी चैलेंजिंग, बट इट वॉज इन डिफिकल्ट. इट वॉज समथिंग विच चैलेंज अस एंड वी वर एक्साइटेड टू डू इट. थैंक यू. हेलो सर, राजेश हरिधर सर. सर सर सर, मेरा सवाल है कि आपने फिल्म को डायरेक्ट किया है, तो हम जानना चाहते हैं कि रकुल जी को जब आपने डायरेक्ट किया होगा तो क्या इनकी तरफ से आपको कुछ परेशानी आई? और रकुल जी से मेरा है कि क्या आपने जो है कि जो इनको इन्होंने डायरेक्ट किया देवगन साहब ने, तो आपको उस समय मतलब कुछ परेशानी लगी कुछ इनके समझाने में कुछ है? आप मुझे बताओ कुछ ऐसी मूवमेंट भी हो, हम दोनों में से किसी एक को परेशानी तो हम इधर बोलेंगे. पहली बात तो बोलेंगे नहीं, दूसरी बात ये है कि बिल्कुल परेशानी नहीं आई. अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि आप जब फिल्म देखेंगे तो रकुल का जो कैरेक्टर है बहुत ही मुश्किल था. एंड द वे शी इज डन इट, आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे. तो आप फिल्म देखिए उसे. अजय सर, सर अ कॉम्प्लीमेंट एंड क्वेश्चन फॉर यू. कॉम्प्लीमेंट इज दैट वी लव्ड योर परफॉर्मेंस इन RRR. Your screen time was less, but your impact was huge in the movie. Thank you. And the question is, the movies from South are doing very well in North. Audience from the North are liking it. But if I compare Bollywood movies going to the South, the audience is not that much. They are liking it nowadays because the impact of the South movies are huge, especially. No, it's nothing ke yahan ki films bahar nahi ja rahi hain because kisi ne attempt nahi kiya. Mujhe lagta hai. Nobody's tried to release. North, I would say, film down the down south at a big scale. अगर कभी कोई कोशिश करेगा तो जरूर होगा. They are also, their films are good. They are doing well here. हमारी फिल्में भी चल रही हैं. And they plan it कि हमको north में भी release करनी, तो that's why they take actors from the north also. And they plan the script accordingly. के वो pan India चले. Final question: who is your favorite actor from south? If you can tell us. I think all are very good. They are all fabulous actors. Hello, sir. We are just taking last one question from the media. Yeah, please go on. Yes, hello, sir. अजय सर, जैसा कि हमें पता है कि ये जो स्टोरी है, स्टार्टिंग में आपने ये स्टोरी ड्रॉप की थी और कोरोना के टाइम पे ये लगभग ड्रॉप नहीं कर रही थी, तो ये कैसे मतलब रणवीर पर क्लीन कैसे आया आपको वापस? ड्रॉप नहीं की थी. जब भी मैंने स्टोरी सुनी थी तो मुझे बहुत पसंद आई थी, लेकिन उनको मैंने राइटर्स को कहा था कि मुझे कुछ चेंजेस चाहिए, जो मैंने उनको बताया था. और उसके बाद मैं बिजी हो गया, फिर कोरोना हो गया. तो कोरोना में जब हम बैठे हुए थे तब मुझे याद आया कि यार ये कहानी पे हमने काम किया था, तो उनको वापस पे बुलाया. दैट इज व्हाट हैपेंड. हाय, अजय सर हियर. सो माय क्वेश्चन इज दैट व्हेनेवर वी मेक अ फिल्म वी डू अ बिट ऑफ रिसर्च. So what kind of a research went into this film? Did you speak to the pilot? Did you speak to the passengers? I just told you about that we had captains on our team, we had ATC people on our team. We did a lot of homework and research, and obviously we are inspired by the incident, but we've dramatized it for sure. Hello sir, Shweta, right. Sahara Samiti. So this is definitely going to be the last question. Shweta, hi, where are you? Okay, that's the last question. All right. Hello, sir. Shweta Sahara se main news channel se. Ek last sawal hai, jaisa ki bata rahe hain. To sir, sawal mera ye hai ki tamam wo jo real pilots hain, unko aap kya message dena chahenge unke liye, taki aur bhi jo youth hai, desh ki seva ke liye apna yogdan de. Ji, I think pilots bahut kamal ka kaam karte hain. Humko koi haq nahi hai unko message dene ke liye. Bahut hi responsible hai hamare captains duniya bhar ke. तो उनको कोई मैसेज देने की ज़रूरत नहीं, बट दे वर्क इज़ वेरी वेरी टफ. जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि हर सिचुएशन में उनका डिसीजन फाइनल डिसीजन होता है, और एक भी गलत डिसीजन से हम सब की जान बचा सकते हैं. सो आई थिंक हैट्स ऑफ टू देम, जैसे वो काम करते हैं. थैंक यू. सो वेलकम टू दिलवालों की दिल्ली. इट्स अ प्लेजर टू हैव यू हियर. कैन यू प्लीज हैव अ माइक? थैंक यू सो मच. गुड इवनिंग एवरीबॉडी. Sir, we all have seen the trailer and we have seen both the trailers. They're absolutely exhilarating. I just want to ask you one thing, that you wear so many feathers in your hat and you never fail to impress. In this movie, you're acting, you're directing,
and you're also producing this movie. How do you do all of that? कैसे करते हैं आप? I don't know. मुझे अपने काम से बहुत प्यार है, तो मुझे काम से डर नहीं लगता. I'm never scared of hard work, and I love working hard. So I think उस वजह से हो जाता थोड़ा बहुत. Wow. We should always keep marching ahead, and we should always keep up with the hard work. Thank you so much, sir, for this great message. Now I would like to call the powerhouse of talent here, who has created an impact with all her last performances, and well, she has left us in awe with her character as a co-pilot in this movie. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the very gorgeous Rakulpreet Singh. Rakulpreet, welcome to Delhi. You are looking absolutely stunning here today. Thank you so much. Good afternoon, everyone. Rakul, well, जैसा कि मुझे पता है that you were born in Delhi, right? That's right. So, how does it feel to be back here and doing your second trailer launch in the city? It feels amazing. Now, when I've done my high school or college Delhi से, और आज जब मैं CP आ रही थी, so I was telling sir कि मुझे ऐसा लग रहा है college के दिन याद आ गए, because it was then back in college we used to come to CP to have chat. So I got reminded of those days. But it's always wonderful to be back home. And Runway बहुत ही special film है, so the trailer launch of Runway in Delhi is a special moment. Wow, amazing. We're so glad to hear it. Well, Rakulpreet, your character in this movie is looking quite intense. So I would like to know that what all prep went into playing this character. There was a lot of prep. Basically, first where we had a few days of training of understanding the cockpit, because hum logo ne real simulator mein shoot kiya tha. We didn't use a set, so it is the real feel of a plane that you all see. So to understand the way that functions, you know, there was a couple of days of training, and then of course we had a captain on set who would make sure that we are using the right language, we are using the right buttons, you know. So yeah, besides that, I think whenever you wear a uniform, aapke andar ek sense of dignity aa jata hai. So your walk, your talk, your everything changes, and these are the things. And rest, when I had a director like Ajay sir guiding us through all of it, it was just easy to get into the character. Wow, amazing. Just one last question to both of you. First of all, Ajay sir, what do you like better? Playing the actor or the director? I can't choose. You can't choose? Yeah, I really can't choose. I love both. I really love both. And we love you in both the roles. Thank you so much. And Rakulpreet, Ajay sir, as a co-actor or the director? Why are you throwing me under the plane? Not the bus here. I don't think I can choose one. I think he's terrific, and I have to say that sir's technical brilliance is just amazing. I think I don't know how he does it. You asked that question of donning multiple hats. I was in awe while I was shooting to see how he was doing this, because it's a very difficult film to shoot. Right. All right. I know that our media is all set to ask their questions, so we are opening the house for media. Yeah. So by the raise of hands, I guess we are taking the first question from here. Can you please have the mic? Yeah. Okay. Let's start it with the sir in blue. देखने को मिले हैं और वो यूथ के बहुत ज्यादा फेवरेट हो चुके हैं इस टाइम, तो क्या उनका रोल रहने वाला है और नाम चेंज करने के पीछे का क्या रीजन था? नाम चेंज करने के पहले ये रीजन था कि पहले हम चाहते थे मेडे हो टाइटल, बिकॉज मेडे का मतलब होता है कि जब एक इमरजेंसी एक लास्ट होप रहती है, यू कॉल मेडे के वी आर गोइंग इन, एंड बट लोगों को मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आएगा मेडे का मतलब. मुझे किसी पढ़े लिखे आदमी ने एक सवाल किया था कि मेडे का मतलब क्या है, जो कि काफ़ी पढ़ा लिखा था. उसने मुझसे पूछा कि क्या ये लेबर डे पे फिल्म है, तो वहाँ से मैं डर गया थोड़ा. तो और रनवे 34 फिल्म की पूरी कहानी, एक्चुअली रनवे 34 अगर आप हर एयरपोर्ट पे देखें तो
नंबर्ड होते हैं रनवे, तो 34 जो रनवे है उस पर कैप्टन ने क्यों लैंड करने की कोशिश की, जो कि एक इम्पॉसिबल टास्क था जो नहीं होना चाहिए था टेक्निकली, तो कहानी उसके इर्द गिर्द है, इसलिए आई थॉट द सेकंड बेस्ट ऑप्शन वाज रनवे। कैरी मिनाटी इज देयर इन द फिल्म और बहुत अच्छा किया उन्होंने, आप देखिएगा फिर आपको पता चलेगा। हेलो सर, कनक फ्रॉम एनबीसी हिंदी न्यूज़। आज सर आपसे जानना चाहूँगी, जैसे कि आप इस मूवी में एक पायलट बने हैं, तो आपने इस मूवी के लिए किस टाइप की ट्रेनिंग ली होगी? जैसे कि राहुल ने बताया कि काफ़ी कुछ समझना पड़ा था हमारे पास ट्रेन करने के लिए, कैप्टन थे, अब इतना कुछ सीख चुके हैं, प्लेन तो थोड़ा बहुत उड़ा ही लेंगे हम लोग, लैंड करेंगे कि नहीं पता नहीं, लैंड करेंगे कि नहीं पता नहीं, बट थोड़ा बहुत मैनेज कर लेंगे, बट काफ़ी कुछ सीखना पड़ा क्योंकि टेक्निकल टर्म्स, कौन सा स्विच कैसे उड़ाते हैं सब, एंड क्योंकि आई वांटेड टू कीप एवरीथिंग ऑथेंटिक, तो एक कैप्टन और एटीसी से भी कुछ लोगों उनसे हमने सपोर्ट लिया, हेल्प लिया, सो यस। हेलो अजय सर, मैं राहुल जैन नमोकार चैनल से, कहाँ हैं सर ये सर मेरा आपसे सवाल है कि एक टाइम पर जो आप पायलट का रोल प्ले कर रहे हैं और उनके साथ साथ जो कोऑर्डिनेशन करना होता है, जो टीम बैठी होती है ग्राउंड पे, तो उनकी जॉब को सबसे ज्यादा टफ माना जाता था और बहुत ज्यादा प्रेशर रहता है आज भी उनके ऊपर, और ऐसी बहुत सारी दुर्घटनाएं होती रहती हैं जहां पर एक फ्लाइट क्लैश कर गई या कुछ भी, तो आपने इस चीज को कितना डीपली समझा? काफी डीपली, हमारी फिल्म में अगर आप देखेंगे तो हमारी फिल्म में जितना काम प्लेन के अंदर है उतना ईटीसी में भी है, और ये कोऑर्डिनेशन काफ़ी है हमारी फिल्म में, तो आई थिंक एक कैप्टन के लिए और एटीसी दोनों के लिए आई थिंक ये बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि उनकी एक गलती भी बहुत बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकती है। और सर अमित सर के साथ आपके बॉन्डिंग कैसी रही है, बहुत टाइम बाद आपने साथ में काम किया, आप ज़्यादा नर्वस थे या सर ने, मतलब कैसा रहा उनका रोल? नहीं, वो किसी को नर्वस होने नहीं देते, वो हमारे लिए बहुत बड़े इंस्पिरेशन है जिस हिसाब से वो काम करते हैं, आप अगर रकुल से भी पूछें तो आई थिंक उस जैसी मेहनत, उन जैसी लगन हम में से किसी के पास नहीं है, और जब आप उनके साथ काम कर रहे होते तो ही इंस्पायर्स टू डायरेक्ट यू, सो बाकी जो मेरा उनका रापो है, मैं बचपन से उनको अच्छी तरह जानता हूँ और हमारा एक बहुत अच्छा रापो है, तो वो नर्वसनेस कहीं आई नहीं, बट या ही इज़ अ ग्रेट इंस्पिरेशन। हेलो सर, दिस इज सार्थक फ्रॉम एंटरटेनमेंट रिपोर्ट्स, माई क्वेश्चन इज फॉर बोथ ऑफ यू, one thing you like and one thing you tolerate about each other on set? Like and tolerate? Yes. I mean, there's everything to like about sir's, way of being. I think his dedication. I just love it how passionate he is about his work. And tolerate wali aise koi baat hai nahi. So, I don't think I can. I think आप जब फिल्म देखेंगे तो आपको आप रियलाइज करेंगे कि रकुल ने इतना अच्छा काम किया है, she's done a fabulous job in the film, और बहुत मुश्किल कैरेक्टर है इनका, so that's what I love about her, the way she works and the way she performs, and बाकी she's disciplined, she's on time, तो ऐसी कोई चीज़ थी नहीं जो टॉलरेट करनी पड़े। हेलो राजेश फ्रॉम दिल्ली 19 सर्किट, मेरा आप दोनों से एक एक सवाल है। रकुल, पहला तो आपसे कि दे प्यार दे में आपकी जो लव ट्रायंगल था, जो भी लव एंगल था, लोगों को काफ़ी पसंद आया था, और यही वो भी थी कि मूवी इसीलिए चली थी आप दोनों की जो लव केमिस्ट्री उसमें दिखी थी, आप फिर से एक बार आ रहे हैं दोनों एक साथ, तो क्या वही एंगल फिर से इस मूवी में भी देखने को मिलेगा? और अजय सर, आपसे एक सवाल है कि आपने पायलट के काफ़ी सवाल ट्रेलर को देखकर ऐसे लगता है, क्योंकि बच्चे भी, न्यू जनरेशन भी काफ़ी इंस्पायर्ड होती है इस तरह की, जिस तरह की पायलट की मूवी आपकी आ रही है, तो क्या नए बच्चे भी इससे इंस्पायर्ड होंगे पायलट बनने के लिए आगे आने वाले समय? थैंक यू, आपको दे प्यार दे इतनी पसंद आई, बट आपने ये ट्रेलर देखा तो इसमें लग नहीं रहा है कि कोई ऐसा लव एंगल होगा, इसमें खाली हमारा कॉन्सेंट्रेशन प्लेन उड़ाने में है, बट थैंक यू सो मच, एंड आई होप लोगों को जैसे दे प्यार दे पसंद आई थी रनवे, उससे भी ज़्यादा पसंद आए। क्या और आपका दूसरा सवाल, आई होप बच्चे इंस्पायर हो, क्योंकि वी ब्रॉट द एविएशन इंडस्ट्री इन अ गुड लाइट, और ये एक इंसिडेंट 2015 का एक रियल इंसिडेंट है, तो आपको पता चलेगा कि
एक कैप्टन को, एटीसी वालों को, सबको क्या क्या तकलीफें आती हैं, इवन पैसेंजर्स को जब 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 कोई तकलीफ हो जाए या कोई ऐसी सिचुएशन हो जाए, हाउ उस टर्बुलेंस से कैसे बेसिकली आई थिंक ये कहानी सिर्फ हवा में टर्बुलेंस की नहीं है, ज़मीन पे भी है कि आदमी की लाइफ में जब टर्बुलेंस आता है तो वो कैसे उसके थ्रू गुजरता है और कैसे उस थ्रू। हाय, दिस इज सृष्टि आनंद फ्रॉम सिनेमा वीस्ट हियर and my question is for Ajay sir. Sir, while directing, how easy or difficult was it for you to visualize somebody else as an actor, you as an actor? Not very difficult. As in this character, or you're asking me as in this character or other actors also? For everybody. How did you feel? No, when you're working on the script, you're working on the script as a director. So as an actor, you keep getting prepared. And once you're working on the script, then you know exactly the way you want your other actors to be. So I think it gets very, very clear once you start imagining the film and start visualizing the film. Hello sir, this is Ishika from Hindustan Darpan. My question is from you both, that you both have worked together before. So if we talk about this movie, Runway 34, तो क्या आप दोनों के लिए यादगार मोमेंट रहा है कि इस मूवी से जो आप जिंदगी भर याद रखने वाले हैं? आई थिंक फॉर मी द फैक्ट कि मुझे अजय सर की डायरेक्शन के अंदर काम करने का मौका मिला एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली अमित जी के साथ काम करने का मौका मिला। आई थिंक फॉर मी दैट इज दीज आर टू थिंग्स दैट आई ऑलवेज टेक अवे बिकॉज मैंने ये पहले भी कहा है कि जब आप एक्टर बनते हैं आपका सपना होता है कि अमिताभ बच्चन सर के साथ आपको काम करने का मौका मिले एंड थ्रू दिस फिल्म आई गॉट टू शेयर हिज एनर्जी एंड यू नो स्क्रीन स्पेस विद हिम so I'm forever grateful for that and this is something that I'll never forget. Sir, hello sir. मुझे नहीं पता क्या यादगार इस फिल्म में है। मैं तो कंटिन्यूसली काम कर रहा था और बिल्कुल वक्त ही नहीं मिल रहा था ये सोचने का कि क्या यादगार है क्या यादगार नहीं है। नॉट अ वेरी ईजी फिल्म टू शूट, सो हेक्टिक रहा है आपके लिए काफी? हेक्टिक से ज़्यादा एक तरीके से बहुत ही शूट करने के लिए, जैसे आप अगर कॉकपिट भी देखेंगे तो इतने छोटे से कॉकपिट में इतना ड्रामा क्रिएट करना और काफ़ी कुछ विजुलाइज करना, I think it was very challenging, so I was just need to work. Okay, sir. Hello sir. मैं अर्पणा न्यूज 85। सर गौतम डायरेक्टर, खुद डायरेक्ट करना कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए? I think उसका जवाब मैंने अभी दिया। हेलो सर, हेलो रकुल, अच्छे देवकुल सर, आप मेरा आपसे क्वेश्चन है, लाइक व्हेन द सेवियर बिकम्स अ कल्प्रिट, इज इट जनरलाइज्ड टर्म फॉर द कैप्टन ऑफ द शिप? मेरा सवाल आप दोनों से है कि जब ये मूवी आप लोग कर रहे थे एज एन पायलट, आपने ये रोल किया है अजय सर, तो ऐसे कौन से सबसे ज्यादा टफ मोमेंट आपको लगा कि पायलट की लाइफ में भी होता है जिससे वो सबसे ज्यादा एक स्ट्रगल करता है? आई थिंक जैसा कि ट्रेलर में कहा कि देखा आपने कि जब एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहां पे इट्स एन इम्पॉसिबल सिचुएशन, टू ऑर डाई सिचुएशन, तो उस समय इतने सारे डिसीशंस लेना, क्योंकि आपकी एक डिसीशन भी अगर गलत हो जाए तो आपकी जान, आपके पैसेंजर सबकी जान जा सकती है, तो आई थिंक वो डिसीशंस लेना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है उस वक्त, बिकॉज वो डिसीशन आपका आखिरी भी हो सकता है। एंड रकुल मैम, आपका कौन सा सबसे हार्ड मोमेंट रहा इस मूवी जो आपको सबसे ज़्यादा टफ लगा करने के लिए? आई वुडंट से टफ लगा, बट आई वुड डेफिनेटली से चैलेंजिंग, एक्साइटिंग। जैसे सर ने कहा कि जो कॉकपिट है वो बहुत छोटा था और उस कॉकपिट के अंदर हम लोग मल्टीपल कैमरास के साथ काम कर रहे थे, देयर वर अबाउट 7 कैमरास इंक्लूडिंग अ जिमी जिम, एंड देन टू रिक्रिएट, टू क्रिएट टर्बुलेंस, टू क्रिएट दैट एटमोसफेयर ऑफ फियर, पैनिक, टेंशन, लेकिन आप रियली प्लेन में नहीं है लेकिन आप बिहेव कर रहे हैं कि आप प्लेन, सो आई थिंक दैट वॉज वेरी चैलेंजिंग, बट इट वॉज डिफिकल्ट, इट वॉज समथिंग विच चैलेंज अस एंड वी वर एक्साइटेड टू डू इट। हेलो सर, राजेश सर इधर। सर सर सर
सर मेरा सवाल है कि आपने फिल्म को डायरेक्ट किया है, तो हम जानना चाहते हैं कि रकुल जी को जब आपने डायरेक्ट किया होगा तो क्या इनकी तरफ से आपको कुछ परेशानी आई, और रकुल जी से मेरा है कि क्या आपने जो है कि जो इनको इन्होंने डायरेक्ट किया देवगन साहब ने, तो आपको उस समय मतलब कुछ परेशानी लगी कुछ इनके समझाने में कुछ है? आप मुझे बताओ कुछ ऐसी मूवमेंट भी हो, हम दोनों में से किसी एक को परेशानी तो हम इधर बोलेंगे पहली बात तो बोलेंगे नहीं, दूसरी बात ये है कि बिल्कुल परेशानी नहीं आई। अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि आप जब फिल्म देखेंगे तो रकुल का जो कैरेक्टर है बहुत ही मुश्किल था, एंड द वे शी इज डन इट आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे। तो आप फिल्म देखिए उसका। हाँ अजय सर, स्ट्रेट या sir, a compliment and a question for you. Compliment is that we loved your performance in RRR. Your screen time was less, but your impact was huge in the movie. Thank you. And the question is, the movies from South are doing very well in North. Audience from the North are liking it. But if I compare Bollywood movies going to the South, the audience is not that much. They are liking it nowadays because the impact of the South movies are huge, especially. Nothing ke yahan ki films wahan nahi ja rahi hain because. किसी ने अटेम्प्ट नहीं किया मुझे लगता है, तो बट इज ट्राइड टू रिलीज नॉर्थ आई वुड से फिल्म डाउन साउथ एट अ बिग स्केल। अगर कभी कोई कोशिश करेगा तो जरूर होगा, बिकॉज दे आर ऑल्सो देयर फिल्म्स आर गुड, दे आर डूइंग वेल हियर, हमारी फिल्में भी चल रही हैं, एंड दे प्लान इट कि हमको नॉर्थ में भी रिलीज करनी, तो दैट्स व्हाई दे टेक एक्टर्स फ्रॉम द नॉर्थ ऑल्सो, दे प्लान द स्क्रिप्ट अकॉर्डिंगली के वो पैन इंडिया चले। Final question, who is your favorite actor from South, if you can tell us? I think all are very good. They are all fabulous actors. Hello, sir. We are just taking last one question from the media. Yeah, please go on. Yes, hello. Sir? Yeah. Ajay sir, जैसा कि हमें पता है कि ये जो story है, starting में आपने ये story drop की थी और corona के time पे ये लगभग drop नहीं करो की थी, तो ये कैसे मतलब रणवीर का clean कैसे आया आपको वापस? Drop नहीं की थी, जब भी मैंने स्टोरी सुनी थी तो मुझे बहुत पसंद आई थी, लेकिन उनको मैंने राइटर्स को कहा था कि मुझे कुछ चेंजेस चाहिए, जितना मैंने उनको बताया था, और उसके बाद मैं बिजी हो गया, फिर कोरोना हो गया, तो कोरोना में जब हम बैठे हुए थे तब मुझे याद आया कि यार ये कहानी पे हमने काम किया था, तो उनको वापस भी बुलाया। दैट इज़ व्हाट हैपेंड। Hi, Ajay sir here. So my question is that whenever we make a film, we do a bit of research. So what kind of a research went into this film? Did you speak to the pilot? Did you speak to the passengers? I just told you about that we had captains on our team, we had ADC people on our team. We did a lot of homework and research, and obviously we are inspired by the incident, but we've dramatized it for sure. Hello, sir. All right. So this is definitely going to be the last question. Shweta, hi, where are you? Okay, that's the last question. All right. Hello, sir. Shweta, Sahara Samay News Agency. एक last सवाल है जैसा कि बता रहे हैं। तो सर सवाल मेरा ये है कि तमाम वो जो real pilots हैं, उनको आप क्या message देना चाहेंगे? उनके लिए ताकि और भी जो youth हैं, देश की सेवा के लिए अपना योगदान दें। जी। I think pilots बहुत कमाल का काम करते हैं, हम को कोई हक नहीं है उनको मैसेज देने के लिए। बहुत ही रिस्पॉन्सिबल है हमारे कैप्टन्स दुनिया भर के, तो उनको कोई मैसेज देने की ज़रूरत नहीं, बट दे वर्क इज़ वेरी वेरी टफ। जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि हर सिचुएशन में उनको उनका डिसीजन फाइनल डिसीजन होता है, और एक भी गलत डिसीजन से हम सब भी जानकारी सकते हैं। सो आई थिंक हैट्स ऑफ टू देम, जैसे वो काम कर।